25 का अराइवल हो चुका है। चाइना वाला नहीं, अमेरिका वाला है। बस कंट्रोल कर लिया। अमेरिका वाला है। क्या खूबसूरत आ रही है। अरे GU लगा हुआ है, जी। 25 अब जिक्री एक्सप्रेस का अराइवल हो रहा है। ये देखें, आप लाइव देख रहे हैं। और खुश नसीब है आप लोग इस गाड़ी को देख रहे हैं। लोग तरस रहे हैं। कराची से मुल्तान तक इसका रूट है और आज अमेरिकन लोकोमोटिव लगा इसके साथ। तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कितनी इंपॉर्टेंट गाड़ी है। बज भी रही है। तो उसमें तो बहुत कुछ बच जाता है। वो ज़बरदस्त। जाम करना है। चिंगारियाँ देखी, आग निकल रही थी, हालांकि सबसे मर मर के जा रही थी, ऊपर से आग भी इसी में से निकल रही है।